क्या आप ढूंढ रहे हो बेस्ट पीसी कैबिनेट अंडर 4000 रुपीज़? तो आपके लिए बेस्ट कैबिनेट रहेगा गैलेक्सी रिवॉल्यूशन 01। इस कैबिनेट में आपको फ्रंट में पूरा मेश दिया जाता है एंड 4 ARG फैन इसमें आपको प्रिंस्टॉल मिलते हैं। मतलब इस कैबिनेट का जो एयर फ्लो है वो बहुत ज़्यादा बढ़िया है। इसमें आप 2 HD और 3 SSD तक लगा सकते हो एंड इसका सबसे बड़ा फीचर है कि इसमें आपको फ्रंट पर मैक्सिमम 360 mm के रेटर का और टॉप पे 280 mm के रेटर का सपोर्ट दिया जाता है। वही इसकी जो बिल्ड क्वालिटी है वो भी प्राइस के हिसाब से बहुत ज़्यादा अच्छी है। एंड ये रहा इसका IO पैनल। तो गैलेक्सी रिवॉल्यूशन 01 की करंट प्राइस चल रही है 3900 रुपीज़ अमेजोन पर।